ये है एलोवेरा, जिसे आप सब लोग जानते होंगे। ये कुछ पेड़ आज मैं दूसरे गांव से लेके आया था। तो इनको लगाने के लिए मैंने दो टाइप की मिट्टी ली है, एक काली मिट्टी और एक भूरी दोमट मिट्टी। ये भूरी मिट्टी जिसमें कोकोपीट वाली खाद पड़ी हुई है, और काली मिट्टी में गोबर वाली खाद पड़ी हुई है। अब देखते हैं कौन सी मिट्टी पे कौन सी खाद पे ये अच्छी पैदावार देती है, अच्छी फसल देती है। अपने गार्डन पे कम से कम एक पेड़ आपको लगाना चाहिए। अगर आप इसका यूज़ फेस वॉश की जगह पे करते हैं तो आपको कभी अपने फ़ोटो पे फ़िल्टर लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, एक चमकती स्किन मिलेगी।